1. हाथी अपने पैरों की त्वचा से दूर की बारिश की आवाज महसूस कर सकते हैं। 2. चमगादड़ का दिल प्रति मिनट 1000 बार तक धड़कता है। 3. कंगारू अपनी पूंछ के बिना कूद नहीं सकते। 4. गिरगिट की जीभ उसके शरीर की लंबाई से दोगुनी होती है। 5. डॉल्फिन सोते समय अपने मस्तिष्क का आधा हिस्सा जागृत रखती है। 6. घोड़ों के पास 360 डिग्री देखने की क्षमता होती है, जिससे वे चारों ओर देख सकते हैं। 7. कछुए अपनी खाल के जरिए भी सांस ले सकते हैं। 8. पेंगुइन अपने पैरों से शरीर की गर्मी नियंत्रित करते हैं।